क्या आपको पता है छींक की रफ्तार कार, बस और ट्रेन से भी ज़्यादा होती है। किंतु अगर आप छींक को रोकते हैं तो इससे आपके आँख, नाक, कान और फेफड़े तक को क्षति पहुंच सकती है। वैसे छींक तो एक सामान्य प्रक्रिया है। कुछ लोग इसे अंधविश्वास से भी जोड़कर मानते हैं, जैसे शुभ अशुभ। लेकिन साइंस के अनुसार छींक आना शरीर का रिफ्लेक्स एक्शन है। आपको पता है नाक के अंदर एक म्यूकस झिल्ली होती है, मतलब मेम्ब्रेन होती है। जब इस झिल्ली की नर्व्स में सूजन आती है तो उससे खुजलाहट होने लगती है, जिसके कारण छींक आती है। लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता। कभी कभी कोई पदार्थ जब नाक के अंदर चली जाती है तो नर्व्स असहज महसूस करती है और इसी पदार्थ को बाहर करने के लिए छींक आती है। तो कई बार एलर्जी, फ्यूम्स और धूल के अंदर जाने पर भी छींक आती है। कभी कभी तो जब तेज प्रकाश आंख पर पड़ता है तो आंख के रेटिना से मस्तिष्क को जाने वाली ऑप्टिक्स नर्व्स या नाड़ी भी उत्तेजित हो जाती है। इस वजह से भी छींक आती है। जैसा कि आपको पता है, छींक में हवा के झटकों के साथ शरीर उन पदार्थों को बाहर निकालने का प्रयास करता है जो म्यूकस झिल्ली को तकलीफ देती है। इस प्रक्रिया में मुंह और नाक से हवा निकलती है, जिसकी गति 166 किलोमीटर प्रति घंटा होती है, जो कि एक समान ट्रेन की गति से भी अधिक है। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दूसरों को भी शेयर कीजिए। क्या आपको पता है छींक को रोकना हमारे आँख, नाक, कान और फेफड़ों के लिए काफ़ी नुकसानदायक है। जब भी आप छींक को रोकते हैं तो आँख, कान, ईयर ड्रम्स की वेल्स वीक हो जाती है। इससे आँख और नाक लाल हो सकते हैं और उसकी देखने की क्षमता भी कम हो जाती है। कई बार तो प्रेशर में बनी हवा डायाफ्राम के अंदर फंस जाती है, जो फेफड़ों से टकराती है। इसका बुरा असर हेल्थ पे पड़ता है।